मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो यहाँ बटन दबाकर सब्सक्राइब करिए और मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए ये बेल आइकॉन पर ओके करिए। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं राजश्री भरवाड़ा राजश्री किचन में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको टी मसाला सिखाने जा रही हूँ। ठंड के दिनों में चाय के अंदर मसाला डाल के चाय पीने की वो मजा ही कुछ और है। तो हम आज सीख रहे हैं मसाला चाय के लिए एक अच्छा टेस्टी मसाला। टी मसाले के लिए हमने लिया है दालचीनी, जावित्री, लौंग, ब्लैक पेपर पाउडर, इलायची पाउडर, जायफल, बड़ी इलायची और सौंठ पाउडर। आप सौंठ भी ले सकते हैं, इलायची भी ले सकते हैं। जैसे मैंने जो पाउडर लिए हैं वो आप इलायची, सौंठ वो आप पूरे ले सकते हैं और उसको भी आप रफली कूट के बाद में मिक्सी में डाल के बना सकते हैं। पर हमने ये सारी चीजें रेडी पाउडर फॉर्म में ली है जिससे हमारा मसाला इजी बन जाएगा। क्योंकि मैं मेरे घर में हमेशा ये सारे पाउडर रेडी रखती हूँ तो तुरंत ही इंस्टेंट मसाला बन जाता है। तो आप भी ऐसा कर सकते हैं। अब हम इन सारी चीजों को हल्का सा 2-3 मिनट्स तक सेक लेंगे। इसको आप हाथों से भी तोड़ सकते हो। हमने बड़ी इलायची डाली, जावित्री डाली, थोड़े से लौंग। इन सारी चीजों को हम 1-2 मिनट अच्छे से सेक लेंगे। सेकने से ये मसाले की एरोमा बहुत बढ़ जाती है। ये सारे जो मसाले हैं ये सेकने के कारण इसकी खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। अब हम इसके अंदर जो हमारा ड्राई वाला पाउडर है उसे हम हल्का सा सेक लेंगे। आप बगैर सेक के भी यूज कर सकते हैं, पर हल्का सा सेक लेने से उसकी खुशबू और बढ़ जाएगी। अब इलायची पाउडर डाल देंगे उसके अंदर, ब्लैक पेपर पाउडर डाल देंगे, इन सारी चीजों को 1 से 2 मिनट तक हम धीमी आंच पे सेक लेंगे। बस ये सेक के रेडी हो गया है हमारा चाय का ड्राई मसाला। अब हम इसे मिक्सी के जार के अंदर डाल के एकदम बारीक पीस लेंगे। अब हम मिक्सी के जार में थोड़ा थोड़ा मसाला डाल के इसे हम पीसेंगे। अब हम हल्के से इसे खोलेंगे और चेक करेंगे। सारी चीजें बहुत अच्छे से पीस गई हैं। अब हम इसे एक बर्तन के ऊपर छन्नी रख के इसे हम छान लेंगे। अब ये हम वापस जो बचे वाला मसाला है उसको पीस लेंगे। ये हमारा बाकी का मसाला भी पीस के रेडी हो गया है। अब ये मसाले को एक हम एयर टाइट बॉटल के अंदर भर के रख देंगे।
इसकी बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। आप जब ये बनाएंगे तो चाय पीने की मजा ही कुछ और होगी। ये मसाला अब रेडी हो गया है। आप इसे चाय में डाल के टेस्टी टेस्टी चाय बनाइए। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिए और न्यू रेसिपी का आनंद लीजिए। थैंक यू।